इधर हम डीसी में बाहर निकले तो आप देख सकते हैं कि बर्फ़ ही बर्फ़ गिरी हर जगह। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ एक्स्ट्रा बर्फ़ है। चलो इस बर्फ़ का फ़ायदा उठाते हैं हम और इस बर्फ़ से गोला बनाएंगे इस रोमांच। Keeping in line all the time you stay away. Cold heat, it's never enough. Cooling down till we're done for. You lie awake and I can't sleep there. Cry black, no we couldn't keep that. उसके अंदर Take it easy. मिस हो गया। खैर ये पकड़ हमसे यार मैं गिर गया हूँ। ये सामने तक मेरी बर्फ है। मैं नहीं उठ पा रहा। ये इसका नया ठिकाना। अच्छा मजाक कर रहे हो? ओए कैसे पकड़ दो तो पूरे नहीं आती उस तरह। ओ हमसे आगे पूरी पूरी फंसी हुई है। ओए हमसल क्या कर रहा है? Came late this season. Bad shot. क्या चल हमसल। ये तो फोर्ट हट। चल आजा। ये हाँ मेरे को मुझे छड़ यार। जाने तेरे पास आर्मरी पड़ी हुई है और तू इतना जाके कर रहा है। पकड़। सालिक के साथ करना चाहिए। फेंक फेंक। ओए ये तो म्यूजिक वीडियो बन गई। बेहुदा हरकत। Snowstorm हमसल और अहमद और एनम तो मेक्स अ कम बैक रिटर्न। हमसल वापस आता है घर में और यार स्नोस्टॉर्म में जाने के लिए इतनी प्यारी थोड़ी सी ऐसे हल्के हल्के।
नहीं करनी। हम सर मजा आ रहा है तुझे? इधर मेरी चल ना यार। एक ऑल व्हील ड्राइव गाड़ी उठा दे, पकड़। खुश रहे। मैं ऑल व्हील ड्राइव गाड़ी पे वहां मजा आएगा। शक्ल बुरा लग रहा है हाँ, अब हम खाएंगे बर्फ में। मुजम्मिल साहब क्या हाल है जनाब, आप चुप रहे हो? आओ अमसल, अभी पता है क्या खाएंगे? अभी खाएंगे किट कैट वाइट। किस खुशी में? बाहर ओए ओए ओए। किट कैट मिनीज वो भी वाइट। See what we got here. We got a makeshift snowboard. Nice kettle cooked. Peanut chips. Ready. Ladies and gentlemen, Jonah 2016 Winter Storm. Going extreme sports on this. All right. Look, coming up. कर दे, you got it. मार मार इसको। नहीं वो मेरी टीम पे, वो मेरी टीम पे। Snowstorm 2016. Mark कौन सा? शिकागो में कौन से पैसे गए?